एक हरे भरे जंगल में रहती थी एक छोटी सी मेहनती चिड़िया। उसी पेड़ पर रहता था एक आलसी कौवा जो बस आराम करता। क्यों करती हो, थोड़ा आराम भी कर लिया करो। आज मेहनत करूंगी तभी तो कल चैन से रहूंगी। दिनों बाद जंगल में अचानक तूफान तेज दबदबे दबाए। देखते कौवे का घोंसला टूट गया। वो डर से कांपने लगा, लेकिन चिड़िया अपने मजबूत घोंसले में सुरक्षित थी। तुम सही थी, मेहनत ही असली ताकत है। सीखने में कभी देर नहीं होती। The sky looks stormy. Don't worry, see the rainbow? The sun will shine. Wow, you're right. Of course.